जाग उठी है आज़ादी की भूख, 1857 में दिलानी है आज़ादी, ठान लिया सबने अपने अंतर मन में। शुरुआत में हाथ लगी निराशा, फिर आखिरकार दम दिखा जनगण मन में। अटूट प्रयासों से मिली आज़ादी 1947 ईस्वी सन में। इसी आज़ादी की भूख का शब्दों में वर्णन करने आया हूँ, भारत माता की इस अमर गाथा को फिर से गाने आया हूँ। शुरू हुई सन 57 में आज़ादी की यह भूख, लक्ष्मीबाई समेत कईयों के कुर्बान हुए सुख दुख। एक भाव से ठाना सबने, एक भाव से ठाना सबने, स्वराज है असली सुख, निकालना था उन्हें गुलामी के बादलों से भारत माँ का मुख। प्रयास खूब किए उन्होंने, प्रयास खूब किए उन्होंने, फिर भी हाथ लगी निराशा। लेकिन तभी से मैं कहूँगा जागी असली स्वराज की आशा। आंदोलन कहीं शुरू हुए तभी से, बजाना था आज़ादी का ढोल ताशा। पूरा देश हुआ एकजुट, सभी के अलग थे रंग रूप वेश और भाषा। तभी चालाक ब्रिटिश समझ गए, यह भारतवासी ऐसे नहीं मानेंगे, ईस्ट इंडिया कंपनी को देश से बाहर करके ही दिखाएंगे। पर हम किसी से कम नहीं, कंपनी की ताकत हमारी रानी को दिलाएंगे। अब हम जल्द से जल्द यह नीति को लागू कर देंगे। हो गई यह नीति लागू, हो गई यह नीति लागू, पर भारतवासी कहाँ मानने वाले थे यार। कायम रखा वही जुनून, आग से लिपटी हुई वही तलवार की धार। बिना किसी से डरे, बिना किसी से डरे करते रहो अंग्रेजों पर खूंखार वार, सहते हुए अंग्रेजों के द्वारा उन पर हुए अत्याचार। इसी बीच भारत में हुए कई स्वतंत्रता सेनानी, इसी बीच भारत में हुए कई स्वतंत्रता सेनानी, वीर भगत व बोस समेत कईयों ने ठाना है आज़ादी दिलानी। इसी के कारण वीरों ने याद दिलाई अंग्रेजों को उनकी नानी, इसी के कारण वीरों ने याद दिलाई अंग्रेजों को उनकी नानी। वहीं दूसरी ओर बापू के अहिंसा आंदोलनों ने किया अंग्रेजों को पानी पानी। हुए लाचार अंग्रेज, हुए लाचार अंग्रेज, जाने लगे धीरे धीरे भारत छोड़, क्योंकि देशभक्त चुके थे लगभग गुलामी की सारी जंजीरें तोड़। लाचार अंग्रेज क्या करते, लाचार अंग्रेज क्या करते, दिया भारत को बनाने संविधान, उन्हें थोड़ी पता था आज ही है इसी के कारण हमारा भारत बना। तभी बड़ा आत्मविश्वास हम भारतवासियों का धीरे धीरे खत्म हो गया भारत से राज फिरंगियों का। 15 अगस्त 1947 को सफल हुई उन सब की कुर्बानी, उन कुर्बानियों के समक्ष कुछ भी नहीं है मेरी वाणी। मैंने यह कहानी आपको आसान शब्दों में सुनाई है, पर हमें उन वीरों ने एक बहुत अच्छी बात सिखाई है कि कभी हार न मानो, कि कभी हार न मानो, चाहे सामने कितनी भी विशाल बुराई है, क्योंकि विजयी होती हमेशा, आखिर छोटी क्यों न हो, पर सच्चाई है।